जलावरना पूर्ण मौसमी। कहते हैं दुनिया में सबसे सुखी संपन्न वो है जिसका स्वास्थ्य अच्छा है। जिसका स्वास्थ्य अच्छा न हो तो उसके लिए यहाँ पर सारी चीजें शून्य है। हमारे इर्द गिर्द आज बहुत बीमारियां हैं, उनमें से आपको मैं आज एक खांसी की अचूक दवा बताने जा रहा हूँ। तो इसके लिए हमें किन किन चीजों की जरूरत पड़ती है, उनमें से ये सारी चीजें इस तरह से हैं। आपको 3 से 4 अदरक की जरूरत पड़ेगी, तुलसी 1 छोटा कटोरा, शहद 2 छोटे चम्मच और हल्दी भी 2 छोटे चम्मच आप उसमें मिलाएंगे। आइए बनाना सीखते हैं। अदरक को आप इस तरह से साइड से इसके पीसेस कर लेंगे। ये आप अदरक काट रहे हैं। खांसी की अचूक दवा के लिए ये घरेलू दवा है। इसे आप अपने घर परिवार और बच्चों को स्वस्थ कर सकते हैं इसके सेवन से। ये आप देख सकते हैं मेरे हाथ में ये जाली है, इसमें पतले पतले तार लगे हैं। इस तरह की जाली बाजार में मिल जाती है, नहीं तो आप अपने आप भी बना सकते हैं। अदरक के पतले पतले टुकड़े इसके ऊपर इस तरह से आपको रखना है और चिमटे की सहायता से इनके दोनों तरफ आप इसको जलाएंगे थोड़ा। मैंने कुछ देर पहले इस तरह से ये तैयार किए हैं। आइए अब आगे की कार्रवाई करते हैं। उसके बाद छोटे छोटे टुकड़ों में अदरक के टुकड़े करें। ये आप अदरक के टुकड़े काट रहे हैं, जले हुए अदरक के टुकड़े काट रहे हैं। खांसी की एक अचूक दवा के लिए, घरेलू दवा के लिए, जिसमें समय भी बचेगा, आपका बाहर जाना नहीं पड़ेगा करीब। ये आपके तैयार हो गया। इस तरह से आप इसी तरह से तुलसी को भी काटेंगे। तुलसी को भी आप बारीक काट लीजिए। तो आइए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। ये आप अदरक और तुलसी को इस तरह के कोई कांच के जार में आप डालेंगे। हमने इसको इसमें डाला और इसके ऊपर आप 2 छोटी चम्मच हल्दी डालेंगे और 2 ही छोटे चम्मच आप शहद डालेंगे। इसको डालने के बाद आप इसका ढक्कन लगाएंगे और इसको इस तरह से चलाएंगे। यहां पर ध्यान देने की बात यह है, इसको आप 2 से 3 दिन तक जब आप इसको ऐसे रखेंगे, 2 से 3 दिन में रखने के बाद ये आपके इससे अंदर से पानी निकलेगा। उस पानी को आपने मिलाना है और मिलाने के बाद ये जिस वक्त भी आपके बच्चों को, आपको किसी को खांसी होती है तो एक टुकड़ा ले लें और आपको इससे खांसी दूर हो जाएगी। तो फिर बहुत जल्दी आपसे फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय उत्तराखंड।